إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. گزشتہ جمعے ہم نے ایک بہت بڑی مگر فراموش کردہ حقیقت کا ذکر کیا کہ حق و باطل کے درمیان کشمکش ایک بہت بڑی حقیقت ہے، اور اسے نظر انداز کرنا بہت بڑی بھول اور کوتاہی ہے، جو کہ ہم عرصہ دراز سے اسے نظر انداز کرتے چلے آ رہے ہیں، اور اس کے سبب بہت بڑا نقصان اٹھا رہے ہیں. جاننے کی ضرورت اس بات کی ہے کہ حق اور باطل کے درمیان کشمکش کا معنی کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے، اور ہماری شخصیتوں اور ہماری زندگیوں کے ساتھ اس کا تعلق کیا ہے، اور یہ کہ اسے نظر انداز کرنے کے نقصانات کیا ہیں. حق و باطل کے درمیان کشمکش کا معنی ہے کہ حق اور باطل کے درمیان باہمی چپلش، کھینچا تانی، الجھنا اور لڑائی جھگڑا کرنا وغیرہ. اور اس کا معنی مفہوم یہ ہے کہ حق اور باطل دو متضاد چیزیں ہیں، وہ کسی صورت میں بھی کسی ایک وقت میں ایک ساتھ نہیں رہ سکتی. باطل کی سرشت میں ہے کہ وہ حق کے ساتھ چھیڑ خانی کیے بغیر نہیں رہ سکتا، کیونکہ حق کی موجودگی میں اس کا وجود خطرے میں پڑ جاتا ہے. چنانچہ اسے اپنے آپ کو قائم رکھنے کے لیے مصنوعی سہاروں کی ضرورت ہوتی ہے. وہ ظلم و زیادتی اور جھوٹ اور دھوکے کا سہارا لیتا ہے، جبکہ حق میں یہ خوبی ہے کہ ہر سلیم الفطر انسان کا دل اس طرف بے ساختہ مائل ہو جاتا ہے. چنانچہ باطل حق کے خلاف اس کو دبانے کے لیے ہر حربا استعمال کرنے کو تیار ہوتا ہے. تو اس حقیقت کو اور باطل کی اس فطرت کو نظر انداز کرنے کا نقصان یہ ہے کہ باطل اپنی سازشوں اور اپنی خفیہ حربوں کے ذریعے حق کو دبانے کی کوشش کرتا ہے، اور اس کا معنی و مفہوم بدلنے، اس کا معیار بدلنے کی کوشش کرتا ہے، اور کافی حد تک اس میں کامیاب ہو جاتا ہے. آج کی گفتگو میں ہم اس کی چند ایک مثالیں جاننے کی ذکر کرنے کی کوشش کریں گے. باطل، جیسا کہ گزشتہ جمعے ہم نے جانا کہ ابتدائے آفرینش سے حق کے خلاف بصیرت کر رہا ہے،
और उसकी हक के खिलाफ हमेशा हर किस्म की कोशिशें जारी रही हैं और क़यामत तक रहेंगी। बातिल की हक के खिलाफ मारका आरायों की और कार्रवाइयों की फहरिस्त यकीन बहुत तवील है। जिस मारका आरई और कार्रवाई से अवामुन्नास वाकिफ़ हैं वो है मैदान जंग में उसकी ताकत आजमाई, और मैदान जंग में उनका ताकत का इस्तेमाल भी अगरचे कोई मामूली बात नहीं है, क्योंकि अहले कुफ्र अपनी तमाम तर आपस के इख्तलाफत के बावजूद अहले हक के ख़िलाफ़ यकजान हैं, और तमाम मिल्लत कुफ्र मिलकर भरपूर कुव्वत के साथ हक के ख़िलाफ़ हमला आवर होती है और उसे कुचल कर रख देने के अज़्म मुसम्मन के साथ मैदान में उतरती है। वो फिरौन मूसा की सूरत में हो, अस्हाबुल उखदूद पर जुल्म सितम ढाने वालों की शक्ल में हो, या अहज़ाब वालों के भेस में हो, बातिल हमेशा हक का मुखालिफ रहा है और हमेशा उसे कुचल देना चाहता है। हक के खिलाफ बातिल के ताकत के इस्तेमाल की तारीखी इंसानी में बहुत सी मिसालें हैं, बेशुमार मिसालें हैं। माजी में सलीबी जंगों के नाम से अहले हक के खिलाफ बातिल की कार्रवाइयाँ, उनके मारके, उनके हमले तकरीबन 200 साल जारी रहे हैं, जिसमें पूरी मिल्लत कुफ्र ने जमा होकर पूरी क़ुव्वत और ताकत के साथ 9 बार बड़े बड़े हमले किए और 10वीं बार अभी माजी करीब में बातिल की तरफ से एक बार फिर सलीबी जंग का नाम इस्तेमाल हुआ, मगर जब दुनिया की तरफ से उसकी मुखालिफत हुई, उस पर तनकीद हुई, तो वो अपने उस लफ्ज़ से दस्तबरदार हो गए। तो कुफ्र की इस्लाम के खिलाफ हक के खिलाफ कार्रवाइयों में से एक कार्रवाई जो वो खुलकर और अलल ऐलान करते हैं वो यही है कि मैदान जंग में वो अपनी दुश्मनी का इजहार करते हैं और ताकत के ज़रिए उसे ज़ेर करने और दबाने की कोशिश करते हैं। बातिल की इस्लाम के खिलाफ बेशुमार हरबों, हीलों और साजिशों में से ये एक है जो खुलकर है और अलल ऐलान है, और ये कार्रवाई यकीनन सरासर खौफ और दहशत भरी होती है। जैसे कि ग़ज़वा अहज़ाब का एक मंज़र पेश करते हुए अल्लाह फरमाते हैं, इद जाऊकुम मिन फौकिकुम व मिन असफल मिनकुम व इद ज़ागत अल अबसार व बलगत अल क़ुलूब अल हनाजिर व तज़न्नूना बिल्लाहि ज़ुनूना। जब दुश्मन तुम्हारे पास, यानी वो कैसा मंजर था कि जब दुश्मन तुम्हारे पास ऊपर से और नीचे से चढ़ाए, यानी हर तरफ से दुश्मन ही दुश्मन, और जब आंखें पथरा गईं और कलेजे मुकवा गए और तुम अल्लाह की नस्बत तरह तरह के गुमान करने लगे, अंदाज़ा करें वो कैसी सूरत हाल होगी जिसका मंजर अल्लाह ताला इन अल्फाज में बयान कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने उस वाक़े की ऐसी मंजरकशी फरमाई है कि महज मंजरकशी सुनकर ही इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इसी तरह वो कैसे मनाजिर होंगे कि जिनके बारे में अल्लाह फरमाते हैं, अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नत वलम यातिकुम मथलुल लदीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बअसा वद्दर्रा वज़ुलज़िलू حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله الا ان نصر الله قريب। क्या तुम लोगों ने यह समय रखा है कि तुम यूं ही जन्नत में चले जाओगे, हालांकि अभी तक तुम पर वो सब कुछ नहीं गुजरा जो तुमसे पहले लोगों पर गुजर चुका है। जो तुमसे पहले ईमान लाए थे उन पर सख्तियां आईं, उन पर मुसीबतें आईं, और वो इस हद तक झंझोड़ दिए गए
کے اس وقت کے رسول اور ان کے ساتھی ایمان لانے والے پکار اٹھے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی؟ تب اس وقت انہیں تسلی دی گئی کہ الا ان رسول اللہ قریب، اللہ کی مدد قریب ہے۔ تو ایک طرف جنگیں جہاں اس طرح کا ہولناک منظر پیش کرتی ہیں، تو دوسری طرف وہ ان سے بھی زیادہ ایک خوفناک نتائج کا اندیشہ پیدا کرنے والی ہوتی ہیں، جیسا کہ جنگ بدر کے موقع پر جب خوب گھمسان کی جنگ شروع ہوئی تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت تضرع اور الحاح کے ساتھ یہ دعا فرمائی، اللہم ان تہلک ہذہ العصابۃ الیوم لا تعبد، اے اللہ اگر آج یہ گروہ مسلمانوں کے یہ گروہ ہلاک ہو گیا، اے اللہ پوری زمین پر تیرے نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا، آج کے بعد تیری عبادت نہیں کی جائے گی۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جنگیں کیسی کیسی خوفناک تھیں، جس سے نہ صرف جانی اور مالی نقصان ہوتا ہے بلکہ مکمل طور پر اسلام کے اس دنیا روئے زمین سے مٹ جانے کا اندیشہ بھی تھا۔ تو بتانا یہ چاہ رہا تھا کہ باطل کی طرف سے حق کے خلاف مسلط کی جانے والی جنگوں کے نتائج یقیناً خوفناک اور سنگین ہوتے ہیں، اور باطل حق کے خلاف اپنی نفرت، بغض اور اس طرز عداوت سے دستبردار نہیں ہوا۔ یعنی یہ قصہ پارینہ نہیں ہے کہ اب لوگوں نے چھوڑ دیا ہو، وہ اب بھی موقع ملنے پر اس طرز عداوت سے گریز نہیں کرتا، بلکہ بقرب قیامت تو ان چیزوں کی پیشنگوئی بھی کی گئی ہے کہ اہل باطل اور اہل حق کے درمیان خونی جنگیں، خون ریز جنگیں ہوں گی، اور یہ پیشنگوئی تو معروف ہے، سب جانتے ہیں، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یوشک ان تدع علیکم الامم کما تدع الاکلۃ الی قصعتها، قریب ہے کہ قومیں، امتیں آپس میں ایک دوسرے کو تم پر چڑھ دوڑنے کے لیے دعوت دیں، جس طرح کھانے والے کھانے کے دسترخوان اور کھانے کی ڈش پر ایک دوسرے کو دعوت دیتے ہیں۔ تو باطل نے یہ طرز عداوت کلیتاً مسترد نہیں کیا، اس کو ترک نہیں کیا، البتہ اس نے اسلام دشمنی کے بہت سارے حربوں، منصوبوں، چالوں اور مکاریوں کے ساتھ ساتھ ایک نہایت ہی خوفناک اور خطرناک جنگ کا آغاز کر رکھا ہے کہ میدان جنگ میں جسمانی لڑائی کہ جس کی شدت اور سنگینی کے خطرناک نتائج کا بھی ہم نے ذکر کیا، وہ اس جنگ کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی، اور وہ جنگ ہے الغزو الفکری، یعنی افکار کی جنگ۔ یعنی اس جنگ کے ذریعے وہ مسلمانوں کی سوچ اور فکر کو بدل دیتے ہیں، ان کی غیرت اور حمیت کو بدل دیتے ہیں، ان کے عقیدہ و ایمان کو بدل دیتے ہیں، ان کی پسندیدہ شخصیت اور ان کے آئیڈیاز کو بدل دیتے ہیں، ان کی ترقی اور خوشحالی اور ان کی کامیابی اور ناکامی کے معیار کو بدل دیتے ہیں، اور ان کے اخلاق کو بدل دیتے ہیں، گویا کہ مسلمان کے دل سے عقیدہ و ایمان کی روح کو کھینچ لیتے ہیں، اور باقی صرف ایک ڈھانچہ رہ جاتا ہے، ایک مجسمہ رہ جاتا ہے جس پر خوبصورت الفاظ کے ساتھ مسلمان لکھا ہوتا ہے۔ تو اعلی اسلام نے میدان جنگ میں مسلمانوں کے خلاف اپنی قوت و طاقت کے جوہر دکھانے اور انہیں اپنی عداوت کا نشانہ بنانے کے مقابلے میں افکار کی جنگ کو ترجیح دی،
खुफिया साजिशों को तरजीह दी, इसलिए कि इससे नहायत ही उन्हें फवायद हासिल होते हैं। इस तरह वो जंगों में होने वाले जानी नुकसान और माली खसारे से बचाते हैं, और इसके ज़रिए वो मुसलमानों को नुकसान ज़्यादा पहुंचा सकते हैं। और यकीनन साजिशों और फिक्री जंग के ज़रिए होने वाला नुकसान मैदान जंग में होने वाले नुकसान से कहीं ज़्यादा है, कहीं गहरा है, कहीं बड़ा है, क्योंकि मैदान जंग में होने वाला नुकसान सिर्फ जानी और माली नुकसान होता है, और जान और माल अल्लाह की राह में खर्च करना और कुर्बान करना एक मुसलमान की शहादत होती है, उसकी ख्वाहिश होती है, उसका मतलूब व मकसूद मोमिन होता है। जबकि दूसरी तरफ अफकार की जंग में होने वाले नुकसान नाकाबिले बर्दाश्त होता है और नाकाबिले तलाफी भी होता है। अफकार की जंग के ज़रिए मुसलमानों से उनकी सबसे कीमती बात छीन ली जाती है और उन्हें मुकम्मल तौर पर दीन बेजार बना दिया जाता है, और इस्लाम का सिर्फ लेबर रह जाता है, इसलिए उसका नाम इस्लामी है, वरना वो वजह कता से मुसलमान लगता है, न तर्ज़ बुदोबाश से मुसलमान लगता है, ना अफकार और नज़रियात में इस्लाम की कोई झलक नज़र आती है, न उसकी कोई आइडियल शख्सियत मुसलमान होती हैं। वो मुकम्मल तौर पर अग्यार के रंग में रंगा जा चुका होता है कि अफकार की जंग ने सर तपा उसका हुलिया बदल के रख दिया होता है। अफकार की जंग में हर वो काम उनका हदफ होता है कि जिससे किसी मुसलमान को उसके दीन से दूर किया जा सके, मगर सबसे पहले और सबसे बड़ा हदफ था उनका यकीनन किसी को दायरा इस्लाम से निकाल बाहर फेंकना होता है। जैसे कि शैतान का पहला हदफ और बड़ा हदफ ये होता है कि वो किसी को मुसलमान ना होने दे, और अगर वो मुसलमान हो जाए तो फिर उसे दीगर बड़े बड़े नेकी के कामों से रोकता है। इसी तरह गुनाहों के कामों में से उससे उसकी सबसे पहले ये कोशिश होती है कि किसी से कुफ्र और शिर्क करवाए, और अगर ये ना करवा सके तो फिर छोटे छोटे उससे गुनाह करवाता है और मुसलमानों में आपस में रंजिश और इख्तलाफ राय पैदा करता है। हदीस में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इन्न शैतान खाद इब्न आदम वे अतरत, कि शैतान यकीनन इब्न आदम के तमाम रास्तों में बैठता है। फ़क़ादा लहू बितरीक अल-इस्लाम फ़क़ाल तुस्लिम व तदरु दीनक व दीन आबाइक व आबाइक फ़असाहु फ़अस्लम। जब मुसलमान होने लगा तो शैतान उससे कहने लगा, तू मुसलमान हो जाएगा, अपने दीन को छोड़ देगा, अपने आबाओ अजदाद के दीन को छोड़ देगा, और अपने बाप के आबाओ अजदाद के दीन को छोड़ देगा। फ़असाहु फ़अस्लम, मगर उस आदमी ने उसकी बात न मानी शैतान की, मुसलमान हो गया। सुम्मा क़ादर हो बतौर किल हजरा, फिर उसके हिजरत मक्का से मदीना हिजरत करने के रास्ते में बैठ गया। फ़क़ालतु हाजिर व तदउ अर्दक व समाक, तुम हिजरत करने जा रहे हो, ये अपना वतन, ये अपनी मट्टी जमीन छोड़ दोगे, अपना ये आसमान छोड़ दोगे। وَإِنَّمَا مَثَلُ الْمُهَاجِرِ كَمَثَلِ الْفَرَسِ فِي الطَّيْرِ, मुहाजिर की मिसाल तो ऐसे होती है कि जैसे घोड़ा खूंटे के साथ बंधा हुआ, यानी घोड़ा जितनी भी उसकी रस्सी दराज हो, जो खूंटे से बंधा हुआ घोड़ा होता है अगर वो दूर जाना चाहे तो उसका खूंटा उसे खींच लेता है, बंधा हुआ तो होता है उसके साथ। इसी तरह हिजरत करने वाला जहाँ भी जाएगा उसका वतन उसको याद आएगा, इसलिए तुम हिजरत करने जा रहे हो, वतन को कैसे भूल सकते हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, फ़असाहु फ़हज़र, उसने शैतान की नाफरमानी की, उसकी बात ना मानी, हिजरत कर ली। सुम्मा क़ादर हो बतौर जिहाद, फिर उसके जिहाद के रास्ते में बैठ गया। फ़क़ाला तुजाहिद वहुवा जहदुन्नफ्स वल माल, तुम जिहाद करने जा रहे हो
जानते हो जिहाद क्या है? जिहाद माल और नफ्स को खपा देना है, उसे ज़ाया कर देना है। फतुकातिल फतुकतल, तुम जिहाद करोगे, लड़ाई करोगे, कत्ल हो जाओगे। फतुन कहुल मर अतो युकसमुल माल, तुम्हारी बीवी किसी और से निकाह कर लेगी और तुम्हारा माल तकसीम हो जाएगा। आप सरसफर उसने शैतान की बात न मानी, चुनाचे जिहाद के लिए निकल खड़ा हुआ। तो जिस तरह शैतान इंसान को हर नेक काम से रोकता है, छोटे काम से भी रोकता है, बड़े काम से भी रोकता है, मगर उसका सबसे पहला और बड़ा हदफ यह होता है कि उससे कुफ्र और शिर्क करवाए। इसी तरह वो इंसान से हर गुनाह जो उसके बस में हो वो करवाने की कोशिश करता है, मगर उसका सबसे बड़ा हदफ वही होता है, शिर्क और कुफ्र वगैरह। जैसे कि अल्लाह फरमाते हैं, कमसल शैतान इज़ क़ाल लिल इंसानि कुफ्र फलम्मा कफर क़ाल इन्नी बरीउ मिनक इन्नी अख़ाफ़ अल्लाह रब्बिल आलमीन। उनकी मिसाल शैतान किसी है कि पहले वो इंसान से कहता है कि कुफ्र कर, और जब वो कुफ्र कर बैठता है तो कहता है मैं तुमसे बरीउ ज़िम्मा हूँ, मेरा तुम्हारे साथ कोई ताल्लुक नहीं है, मैं तो अल्लाह से डरता हूँ। इसी तरह हदीस में है, आप फरमाया इन शैतान قد ايس ان يعبده المصلون في جزيره العرب ولكن في التحريش بينهم। यकीनन शैतान इस बात से मायूस हो गया है कि जज़ीरा अरब में अब उसकी इबादत की जाएगी, अलबत्ता इस बात से मायूस नहीं हुआ कि लोगों के दरमियान आपस में इख्तिलाफ़ पैदा करे, फितना फसाद पैदा करे, लड़ाई झगड़ा पैदा करे, इस बात से मायूस नहीं हुआ। तो शैतान का पहला हदफ ये होता है कि वो इंसान से कुफ्र और शिर्क करवाए, और अगर बात ना बने तो फिर वो इस मुहावरे के मुताबिक अमल करता है कि भागते चोर की लंगोटी ही सही, जो गुनाह भी करवा सके उसे काबिल कबूल है कि चलो गुनाह तो है, इसलिए कि शैतान को भी मालूम है कि किसी गुनाह पर मुसलसल उसे करते रहना, उस पर इसरार और इस्तेमरार वो इंसान को तबाही के धाने पर लखड़ा करता है। जैसे कि हदीस में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जुनूब के छोटे छोटे और हकीर समझे जाने वाले गुनाहों से बचे। فَإِنَّمَا مَثَلُ مُحَقَّرَاتِ الذُّنُوبِ كَقَوْمٍ نَزَلُوا فِي بَطْنِ وَادٍ के छोटे छोटे गुनाह करने वालों की मिसाल ऐसी है कि कुछ लोग किसी वादी में उन्होंने पड़ाव डाला, सफर पर थे कि रास्ते में कुछ देर के लिए कहीं रुके, अब खाने की हाजत हुई, खाना पकाना था, फजा अदा बेउदिन वदा बेउद, उधर से कोई एक कोई तिनका उठा के ले आया, उधर से कोई दूसरा तिनका उठा के ले आया, हत्ता अंदजू खुबजतहुम, हत्ता कि उन्होंने अपनी वो रोटी पका ली, यानी छोटे छोटे तिनके मिलाकर इतनी आग बन गई कि वो रोटी पका ली उन्होंने। वही न मुहक्करत ज़ुनूब मता युख़ज़ु बिहा साहिबुहा तुहलिकुहु, और ये छोटे गुनाह जो हैं अगर इंसान की इन छोटे गुनाह पर गुनाहों पर गिरफ्त हो गई तो इंसान को तबाह बर्बाद कर देंगे। इसी तरह एक हदीस में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्न शैतान क़द आयसा अन युअबद बि अर्दिकुम हाज़िह, कि शैतान इस बात से मायूस हो गया है कि तुम्हारी इस सरजमीन पर अब उसकी इबादत की जाए, वलकिन रदिया मिनकुम बिल मुहक्करात, लेकिन तुमसे छोटे छोटे गुनाहों पर राजी हो गया कि बस इतने ही काफ़ी हैं मेरे लिए। तो ऐसे ही आदाए इस्लाम का अव्वली हदफ तो ये होता है कि वो मुसलमानों को इस्लाम से मुनहरिफ और मुर्तद बना दें, और अगर वो उसमें कामयाब ना हो सकें तो फिर उनकी ख्वाहिश होती है कि कम अज़ कम ऐसा हो कि वो आदमी नाम का मुसलमान रह जाए। तो अग्यार की तरफ से मुसलमानों पर मुसल्लत की गई अफकार की जंग के मुसलमानों पर जो असरात हैं वो इंशाल्लाह आइंदा खुतबा जुमा में जानने की कोशिश करेंगे। अब ज़रा अशराए ज़ुलहिज्जा की फजीलत के हवाले से और मसाइल व अहकाम के हवाले से जानने की कोशिश करते हैं। अशराए ज़ुलहिज्जा के की फजीलत के हवाले से गुज़श्त जुमे में हमने जाना कि इन 10 दिनों में किया हुआ अमल अल्लाह ताला को इनके अलावा दूसरे अय्याम में किए हुए नेक अमल से बहुत ज़्यादा महबूब और पसंदीदा है।
माना यह है कि कोई भी नेकमल हो वो अल्लाह ताला को बहुत पसंद है जो इन दिनों में किया गया हो। अलबत्ता एक हदीस में एक खसूसी तौर पर एक अमल का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र फरमाया, उसकी फजीलत और उसका अजर व सवाब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाया, और वह है नौ ज़िलहिज्जा का रोज़ा, जो कि असल में यौम अरफा का रोज़ा है और यौम अरफा की नस्बत से है, ज़िलहिज्जा की नौ तारीख की नस्बत से नहीं है, अरफा की नस्बत से वो रोज़ा है। जैसा कि हदीस में है कि सोला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सौमी यौम अरफा, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यौम अरफा के रोज़े के बारे में दरियाफ्त किया गया। फ़क़ाल युकफ़िरु सनत अल-माज़ियत अल-बाक़िया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस नौ ज़िलहिज्जा का रोज़ा यौम अरफा का रोज़ा रखने से आदमी के दो साल के गुनाह माफ़ होते हैं, गुज़श्ता और आइंदा। तो इस रोज़े की, एक दिन के रोज़े की इतनी बड़ी फजीलत, इसका अजर सवाब यकीनन कोई मुसलमान इससे महरूम नहीं रहना चाहिए, नहीं चाहेगा और नहीं रहना चाहिए। इसके अलावा इन मुबारक अय्याम में नेकी के करने के आसान आसान कामों की तरफ भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहनुमाई फरमाई है, जैसे कि फरमाया मा मिन अय्यामिन आदम इंदल्लाहि वला अहब्बु इलैहि मिन अल-अमल फीहिन, कि इन दिनों में किए गए, दस दिनों में किए गए अमल का इतना अजीम है कि किसी और दिन में किए गए अमल का अमल इतना अजीम नहीं है। फरमाया अक्सर रूफी इन मिन तहलील व तकबीर व तहमीद, चुनाचे तुम लोग कसरत से इन दिनों में ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर और अल्हम्दुलिल्लाह कहा करो। तो ये एक बहुत ही हल्का सा अमल, जिसमें कोई खसूसी वक्त नहीं निकालना पड़ता और किसी काम में रुकावट नहीं होती, गाड़ी चलाते हुए कोई और काम करते हुए ज़ुबान अगर हिलती है तो बहुत ही ये आसान अमल है और बहुत ज़्यादा जो सवाब वाला है। इसलिए एक तो यौम अरफा का रोज़ा और कसरत से ये तस्बीहात कहना, इसे मत भूलें। अल्लाह ताला हमें अमल करने की और समझने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।